मुझे तो कुत्ते पसंद है। वो इंसानों से बेहतर होता है। वो दोगले नहीं होता, ना झूठ बोलते हैं और ना ही एक दूसरे को कैद करते हैं, ना दलाली। मुझे तो कुत्ते पसंद है। वो इंसानों से बेहतर होता है। वो दोगले नहीं होता, ना झूठ बोलते हैं और ना ही एक दूसरे को कैद करते हैं, ना दलाली।